ट्रीटमेंट मेरे यहाँ कैसे होता है, जैसे पहले भी करवाया था हमने? सर जब मैं फर्स्ट टाइम आया था हम्म, तो मेरे सर्वाइकल का इशू था। तो फर्स्ट सेशन में मुझे बहुत रिलीफ हुआ। हम्म, फिर उसके बाद जब मैं डेडलिफ्ट जिम में मार रहा था तब मेरे लोअर बैक में पेन हो गया था। तो उस टाइम कफ थेरेपी वगैरह और मशीन से वो किया था, तो उससे भी रिलीफ आया। तभी मैं चौथी बार आया हूँ आपके पास। मतलब कितने दिन के बाद आप आए हैं? सर मैं अब विदिन 5 मंथ के बाद आया हूँ। 5 मंथ के बाद। हाँ, ट्रीटमेंट कैसे लगता है? मतलब अच्छा ट्रीटमेंट अच्छा लगता है इसीलिए आपके पास ही। थैंक यू।